So good afternoon to everybody and the respected seniors on the dais. As you all know, it is a Gandhi Edhi campaign. And of course, in India, all of us know about Gandhi. Okay. Now, recently, Abdul Sattar Edhi Saab passed away, and there have been articles about him in the paper. So now we have gotten to know a little bit, at least Indians don't know that much about Edhi Saab, but now there has been little more awareness. So I just want to mention one thing from his life, very formative turning point, I would say. As you know, he spent his entire life in selfless service of the poor, the downtrodden, and he was like the Mother Teresa of Pakistan. But how did it start? It started when he was a very young man and he was doing service and he was working for his own community trust, which was a trust that served Memons. And then there was I don't know the exact details, but there was an incident where he was told that this trust is only for Memons, you cannot help other people. And then he left that trust. Now this really portrays his humanity. That he said, human beings are human beings. It's not just a question of whether he is a Memon or a Khoja or a Bori, or whether he is a Sunni, whether he is a Hindu, or a man or a woman or a Christian or anything, you know. He served everybody without any discrimination, okay? And that really reflects his humanity. Now, here it is written, the motto of the campaign is serve humanity and promote peace. Okay, serve humanity, promote peace. And I really believe that Edhi Saab lived that philosophy in his life completely, whereby it is through serving humanity that you can promote peace, not otherwise. If you consider another community or another kind of group of people, it is only when you can recognize that you and they have that common humanity that you can come together. Without that, there is no meeting ground. Without that, there will always be the other. You know, so it is only through recognizing that humanity and through serving it, through actually doing welfare for the common people, which is what Edhi Saab did, and he did it for the poorest of the poor who had no place to go, even for corpses that were washed ashore or, you know, lying unclaimed. So, and what is the flip side? What is the flip side if we do not serve humanity? And that is exactly what Faisal Edhi Saab also mentioned in his speech. That is where you have rise of poverty, rise of unemployment. And as you all know, I don't need to tell you this, that it is in this background of poverty and unemployment that you have the rise of terrorism. You have young boys or young people who are superb candidates to be recruited as terrorists, you know. So what we really need is... for both governments of, I mean, here we are talking about South Asia, so it's not just India and Pakistan, but I would say this problem is more probably in India, Pakistan, and Bangladesh. South Sri Lanka has had its own separate history. But what the pressing need is for the governments to spend less on defense and to focus less on very narrow ideas or definitions of nationalism and patriotism, but to really focus on issues that matter, you know, like... food distribution or education, things like that. That is what is called for, not like huge budget for defense, you know. And the other aspect is, again, coming back to that humanity, is that people in India and people in Pakistan, it is like a mirror image. Because there has been very, very limited people-to-people contact, and that has been promoted by both governments. You cannot say India is worse, Pakistan is worse, they are both equally bad in that respect, okay. So, and one very big aspect of that is the very harsh visa regime. Anyone who wants to travel to cross the border will know what I'm talking about. It is very difficult. It's no joke getting a visa. And then you get a visa and you have police reporting and you have limited cities and all that. So, to cut a long story short, what I want to say is that because of that, of the stance taken by both governments, there's been very, very limited people to contact between these two countries. So what has happened as a result? As a result is two things have happened. One is that, especially in the minds of, I mean, this is true on both sides of the border. So in the minds of Indians, Pakistan has become, there's a certain mysticism attached with Pakistan. People don't know, it's like a mystery. Kya hai, you know.
don't know, they don't know what it is like. They don't realize that it is very so similar to India. It is just like, you know, India. And the other thing that happens simultaneously, it also becomes demonized. People, Indians feel, Indians who have had no contact with Pakistan or Pakistanis, they feel, oh, we will land in Pakistan, we will be attacked or will be kidnapped or some stupid notions like that. And let me tell you, Pakistanis in Pakistan have that same notion about India. A sort of, on the one hand, it is mystified, on the other hand, it is demonized, you know. So what the biggest casualty in that is the humanity. So it is only when both governments can increase this people-to-people contact that we can really recognize each other's humanity more and more, you know. And that is the way to peace. That is really the way to peace, in my opinion. So that is, I mean, that is what we can only hope and wish for from both the governments, you know, in South Asia. Thank you. किशन भाई सुधींद्र जी और दोस्तों हॉल 5:30 तक है मेरे ख्याल से हॉल 5:30 तक है तो समय की पाबंदी है तो मैं अपनी बात 2 मिनट में ख़त्म करूँगा सुधींद्र जी ने काफ़ी बातें रखी है मैं सिर्फ गांधी एजी कैंपेन के सिलसिले में कि एजी साहब के बारे में कुछ बताना चाहूँगा एजी साहब को मैं मुझे मौका मिला था 2006 में मिलने का उनको मैं कराची में उनके घर पर मिला था आप यकीन कीजिए कि एडी फाउंडेशन जो है उनके पास आज 1500 एम्बुलेंस है बहुत बड़ा उस मायने में एक एम्पायर है लेकिन वो इंसान मुंबई की जो चाल होती है ऐसे चाल जैसे एक बिल्डिंग में 2 कमरे में वो रहते थे ये हमको ध्यान में रखना होगा तो गांधी जी जो कहते थे कि सिंपल लिविंग उनका सही में अगर कोई एक आदर्श अगर कोई है वो एजी साहब थे तो खैर एजी साहब के बारे में और दूसरी एक बात मैं जो कहूँगा कि उनका किस तरीके से भारत के साथ ताल्लुकात रहा क्योंकि गुजरात के जो मछुआरे जो है उनके बीच में जो काम मैं करता हूँ तो जो गुजरात के मछुआरे पाकिस्तान में जब पकड़े जाते हैं और उनको जब छोड़ा जाता है जेल से तो करीबन एक समय एट ए टाइम 100-150 मछुआरे को छोड़े जाते हैं जब उनको कराची से छोड़ा जाता है तब कराची से लेकर वाघा बॉर्डर तक लाहौर होकर वाघा बॉर्डर तक जो करीबन 1.5 दिन का प्रवास है वो एडी फाउंडेशन अपने बस के जरिए लोगों को पहुंचाने का काम करती है भारत के मछुआरे के सिलसिले में और सिर्फ इतना ही नहीं जब वो जेल से बाहर निकलते हैं तो हर मछुआरे को रास्ते में क्योंकि खर्च के लिए कुछ ना कुछ पैसे चाहिए तो हर मछुआरे को 5,000 से 10,000 रुपए तक यदि फाउंडेशन देती है ये हम लोगों को ध्यान में रखना चाहिए तो किस तरीके से उनका भारत के साथ ताल्लुकात है जब कोई पाकिस्तान की जेल में जब कोई भारतीय की मौत होती है मैं एक मिसाल देना चाहूँगा वाघा चौहान नाम का एक मछुआरा जो 12 दिसंबर 2015 को उसकी देहांत हो गई मृत्यु पाया उसकी बॉडी भारत में 14 अप्रैल 2016 को आई कब मरा 12 दिसंबर 2015 उसकी बॉडी आई 14 अप्रैल 2016 4 महीने के बाद उसकी बॉडी कहाँ पर थी तो एडी साहब के मॉर्ग में तो ऐसे जब कभी ऐसा कोई भी हादसा भी होता है तो सबसे आगे पाकिस्तान में एडी फाउंडेशन और एडी साहब होते हैं और अभी हम लोगों ने फैसल साहब को सुना फैसल भाई हम सब जानते हैं कि सऊदी अरेबिया में अभी जो सिनारियो है करीबन 10,000 भारतीय वहाँ पर फंसे हुए हैं कि जिनके पासपोर्ट निकाले गए हैं वो 10,000 भारतीयों को वापस लाने की कोशिश हो रही है उस तरीके से करीबन 12,500 पाकिस्तानी भी वहाँ पर फंसे हैं उन 12,500 जो पाकिस्तानी फंसे हैं कि जिनका पासपोर्ट निकाल लिया गया है जो खा नहीं सकते हैं जिनके पास खाने के लिए पैसे नहीं है वो सबको भी पाकिस्तान लाने की कोशिश एडी फाउंडेशन कर रहा है
तो ऐसे इंसान, और भी कई बातें हैं लेकिन समय की पाबंदी, इसलिए मैं बात नहीं करना चाहूँगा। और हम सब इधर साहब के बारे में जानते हैं कि भारत की गीता नाम की जो लड़की थी, उसको बहरी और मुंगी जो लड़की थी, उसको इतने साल, उनको जब पता चला कि यह हिंदू लड़की है, तो उसको हिंदू के तौर पर बाकायदा अपने घर में एक छोटा सा मंदिर वगैरह बनाया था एडी साहब ने, और अपने घर में उस लड़की को रखा था। अब हम सब जानते हैं कि पिछले साल वो लड़की वापस भारत में आई, तो ऐसा एडी साहब का काम है। और इसके अलावा पाकिस्तान में जब कोई फ्लड होता है या अर्थक्वेक वगैरह, जब जहाँ कहीं पाकिस्तान की हुकूमत नहीं पहुँचती है, जहाँ कहीं पाकिस्तान की आर्मी नहीं पहुँचती है, वहाँ एडी साहब और एडी फाउंडेशन पहुँचता है। ये हम लोगों को ध्यान में रखना है, यह काम एक इंसानियत का काम है। और नंदिता जी ने बिल्कुल सही फरमाया, सही बात कही, किसी मज़हब को देखकर वो कभी उन्होंने काम नहीं किया, वो ऐसे इंसान थे जो मज़हब के ऊपर थे। और आज के मौजूदा हालात में हम लोगों को ऐसे इंसानों की आवश्यकता है जो मज़हब से ऊपर उठकर बात सोचे, बात कहे। धन्यवाद, थैंक यू। कोशिश करें योगेश कामदार। जतिन पॉइंटेड आउट वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। ओके ओके, बट नहीं, इतना जब नफरत का माहौल चारों ओर हम देख रहे हैं, और यहाँ पाकिस्तान हर जगह पे लोगों को डिवाइड करने की, लोगों को एक दूसरे के खिलाफ उकसाने की जो बात चल रही है, उसमें एक बहुत अच्छा ये प्रयत्न हो रहा है। और उसमें जितने ज़्यादा लोगों को हम शामिल कर सके, जितने लोगों को हम इसमें जुड़ा सके, यहाँ भी और पाकिस्तान में भी, तो मुझे लगता है ये माहौल बदलने में बहुत कोई मुश्किल नहीं लगेगी। और ये सब काम के लिए जैसे जैसे जहाँ जहाँ से लोग जुड़े, उसके लिए हमारे सबके इंडिविजुअल और ग्रुप्स के तौर पे प्रयत्न होने चाहिए। और मुझे लगता है कि आज यहाँ आके मुझे बहुत प्रसन्नता हुई कि इतने अच्छे माहौल की शुरुआत जो हो रही है, उससे ये जो जहरीला वातावरण है उसमें ज़रूर फर्क आएगा। थैंक यू। I would like to speak in English if I can. So I'm happy to be here and given this opportunity to speak. पहले तो ये जो यहाँ चार जो themes हैं, I think they are very important themes जो हम combined रूप से हम देख रहे हैं. Communal harmony, service to humanity, India-Pakistan peace और SAARC solidarity. और against this हम जो सुबह में जो न्यूज़पेपर्स में या टीवी में जो हम सुनते रहते हैं वो है कश्मीर, एलओसी, पीओके वगैरह वगैरह वगैरह। तो एक एक प्रश्न मेरे सामने जो आ रहा है वो ये है कि हम ये जो पीस, ह्यूमैनिटी और सॉलिडारिटी का जो हम ये एक कैंपेन जो बना रहे हैं, वो क्या क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट है इसलिए हम ये बना रहे हैं, या कॉन्फ्लिक्ट हो या ना हो मगर हम इसमें मानते हैं, हम इसको महसूस करते हैं और इसलिए हम यहाँ हैं और ये कैंपेन को हमको आगे बढ़ाना है। क्योंकि अगर ये हम जेन्युइनली महसूस करते हैं तो हम जेन्युइनली, हमको लगता है कि हमारे इश्यूज़ कॉमन है, हमारे सोशल इश्यूज़ कॉमन है, एक शेयर्ड हेरिटेज है हमारा, तो इसकी एक शुरुआत जो होती है वो पहले यहाँ से शुरू होती है कि हम एक दूसरे को के साथ हम बात करें, हम एक दूसरे की बातें हम सुने। क्योंकि अगर वो ही नहीं है तो फिर सिर्फ दुश्मनी दुश्मनी और दुश्मनी हो जाएगी। तो ये मुझे एक पॉइंट जो दोहराना है कि ये जो बातें से जो समझ बढ़ानी है वो हर एक पहलू पे होनी चाहिए, पीपल टू पीपल, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, ब्यूरोक्रेट टू ब्यूरोक्रेट, जहाँ भी हो हमें ये हमको एक दूसरे के साथ बात करनी है और एक दूसरे के समझना है। चाहे हमारे मत अलग हो, हमारे विचार अलग हो, मगर अगर बात ही नहीं हो तो हम कहाँ से शुरू करेंगे। और फिर वो खंडर में जो गलत रूप से जो हमारे मन को इस्तेमाल करना चाहते हैं उसका एक हम उसके हम फंस जाते हैं और इससे ही हमारी दुश्मनी बढ़ती जा रही है।
हमारे समाज में इतिहास में गांधी जी तो बहुत ही अहम रखते हैं, एदी साहब, मगर और बहुत सारे ऐसे हैं जो हम हमारे चिन्ह हम बना सकते हैं। एक ऐसे व्यक्ति जो थी वो थी मृणाल गोरे, महाराष्ट्र की थी, वो एक सोशल मूवमेंट्स के साथ जुड़ी हुई थी, एक विमेंस राइट्स एक्टिविस्ट थी और एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थी, और वो जो जहाँ भी वो जाती थी बस्तियों में, चाहे पानी का मसला हो या घर का मसला हो, वो मसले को के साथ साथ वो साउथ एशिया पीस के भी बारे में भी बात करती थी। और ये एक बहुत बड़ी बात है कि हम जहाँ भी हो, हम जहाँ हम सिर्फ पॉलिटिकल सर्कल्स या सेमिनार हॉल में ही पीस के बारे में नहीं बात करें, मगर हम जहाँ भी काम कर रहे हैं तो हम पीस के बारे में और साउथ एशिया पीस के बारे में हम बात करें, ताकि हमारा जो मैसेज है हम हमारे गवर्नमेंट्स तक पहुँचा सके कि हमें पीस चाहिए। तो ये मेरे जो छोटे विचार है आपके सामने रख रही हूँ, और मुझे लगता है कि ये विचार बहुत सारे लोग भी शेयर करते होंगे, और हमें सब मिलकर एक वातावरण बनाने की कोशिश करनी है कि हम ये पीपल टू पीपल अंडरस्टैंडिंग और कम्युनिकेशन जारी रखें। थैंक यू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट बेनिफिशिएंट एंड मर्सीफुल। आज का मैं बेहद खुशी महसूस कर रहा हूँ कि सुरेंद्र कुलकर्णी साहब के वो आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए आप तमाम लोग यहाँ आए। दरअसल इस प्रोग्राम का नोयत कुछ अलग था। हम लोग पीस मार्च की शक्ल में यहाँ आना चाहते थे, लेकिन जब हम डीसीपी वन से जाकर मिले तो उन्होंने कहा कि कुछ मजबूरियां हैं और कुछ कोर्ट के रिस्ट्रिक्शन हैं, उसके लिए आपको परमिशन हम नहीं दे सकते। उस दौरान उन्होंने एक बात कही जो काबिले गौर भी हैं, हमें सोचना चाहिए। उन्होंने सुरेंद्र कुलकर्णी साहब से मुखातिब होकर ये बात कही है। उन्होंने कहा, सर पूरे हिंदुस्तान के अंदर वाहिद शख्स आप हैं जो इंडिया पाकिस्तान के डायलॉग की बात करते हैं। सुरेंद्र कुलकर्णी साहब ने कहा, सर ऐसा नहीं है, करोड़ों हिंदुस्तानी ऐसे हैं और करोड़ों पाकिस्तानी भी ऐसे हैं जो ये चाहते हैं, लेकिन कोई बोलना नहीं चाहता। हम भी वही लोग हैं कि जो बोलना नहीं चाहते हैं, लेकिन हमारे दिल के अंदर भी एक ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के अंदर अगर टेररिज्म के नाम पर अगर कोई आदमी का कत्ल होता है, या हिंदुस्तान के सरजमीन पर अगर कोई टेररिज्म के नाम पर कत्ल होता है, मरता कोई पाकिस्तानी नहीं होता, कोई हिंदुस्तानी नहीं होता, बल्कि एक इंसान की मौत होती है और इंसानियत की मौत होती है। ये दर्द हमें होना चाहिए। और आज आप जानते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात को बहाल करना वक्त की अहम जरूरत ही बन गई है, इसीलिए कि हिंदुस्तान 70 साल की आजादी के बाद भी बॉम्बे जैसे शहर में पानी की किल्लत है, रोजगारी है, भूखमरी है, सेहत का कोई इंतजाम नहीं है, इससे बदतर हालत पाकिस्तान की है। 70 साल की आजादी के बाद भी अगर हकीकी आजादी ना हो, हमें पीने के लिए पानी मैसर ना हो, तो आजादी के फायदा क्या? अगर इन 70 सालों के अंदर पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने मिलकर अवाम की पला बहबूदी के लिए काम करते तो मैं समझता कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान दुनिया के सरजमीन पर एक मॉडल बन के उभर सकता था, लेकिन दिलों के अंदर नफरत पैदा किया, और नफरत जो है वो इंसान को क्या
दुनिया को ये खत्म कर देता है, हमें मोहब्बत पैदा करने की जरूरत है। मैं सुदंदर कुलकर्णी साहब के इस कदम का सलाम करता हूँ और तमाम लोगों से यहाँ जो जमा है उनसे मैं इल्तजा करता हूँ, कम से कम हमको इस पैगाम को आगे पहुँचाने की ज़रूरत है। ये ऐसा तहरीक है कि पूरे इन लोगों को आना चाहिए। आप देखते हैं जब कभी भी इंडिया पाकिस्तान की पीस की बात होता है तो कुछ कुछ ना कुछ वारदात होता है। ये कौन लोग हैं, ये क्यों ऐसा होता है? वो नहीं चाहते कि इंडिया पाकिस्तान क्लोज हो जाए या इंडिया पाकिस्तान के ताल्लुकात में बेहतरी आ जाए। पाकिस्तान में भी ऐसे लोग मौजूद हैं और हिंदुस्तान के अंदर भी ऐसे लोग मौजूद हैं। हमें समझने की ज़रूरत है। ये सार का एक कंसेप्ट है जो सुदंदर कुलकर्णी साहब ने कहा कि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट। हमें पाकिस्तान के सरकार से हजारों शिकायत हो सकता है लेकिन पाकिस्तान के अवाम से हमें कोई शिकायत नहीं है। पाकिस्तान के अवाम हमारे भाई हैं, हिंदुस्तान के अवाम जिस तरह हमारे भाई हैं पाकिस्तान के अवाम भी हमारे भाई हैं, ये हमें समझना होगा। जय हिंद जय भारत। गोरेडिया जी, सुदेंद्र कुलकर्णी जी और मंच पे बैठे हुए साथी और दोस्तों, हु आर वी टू से हु इज अ मुस्लिम and who is a Hindu when there is a Ram in Ramzan and an Ali in Diwali. I remember very distinctly the quote of Martin Luther King Jr. and he went on to say that injustice anywhere is a threat to justice everywhere. And I need to add to this particular quote the whole idea of peace. It's very important for us that when we talk about peace and more specifically when we talk about communal harmony, it is very, very pertinent that justice must be resolved first if you really need to have peace. And that should be a concerted voice that should come from all of us for people back in Pakistan or for people in India today. As they always say, there are always a few people who stand beyond in moments of crisis like this to take a stand against communal disharmony. And these are the voices, and we see the voices very much here on the other side of the stage and from your side, the fact that you're all here to celebrate this whole concept of peace as a run-up to our Independence Day. We saw the young child speaking about the war, and we know exactly that the challenges of the race for armaments, more particularly in our region between Pakistan and India, is actually bleeding us and our people to death. If you saw Mr. Eddy's comments, he said it very clearly that poverty is the hallmark of both our countries, where 40% of our people, at least in India and more worse in Pakistan, as Khalid Bhai said, who go to sleep without one square meal a day, is a sign of tragedy for all of us. That do we raise this voice of consciousness from our side to ensure that every single person here in our nation and in the nation of Pakistan sleeps at least with a square meal a day? Otherwise, there's not going to be any peace at any moment of time if you live in hunger. What is pertinent for us then, and as Dante put it very clearly, he says the hottest places in hell are reserved for those who in moments of crisis remain neutral. I think the challenge for us is that we need to take a very, very clear and a very, very firm stand for communal harmony. If you have communal harmony, then whatever we have set out for in terms of service to humanity and promoting peace falls in place in a very beautiful sense. It's a day of celebration for us. The fact that we are all here together, numbers don't matter, our hearts matter in terms of the voice that needs to go loud and clear to the entire network. There was a story told about a general when he retired. He was very fond of mangoes, okay? So he told his orderly after he retired, he got his place. And then he told his orderly that let's plant the mango seed
And the orderly told him, sir, this mango seed to flower off into a mango tree so that you could get benefit would take minimum 20 years. What, in other words, he wanted to tell him was that you might not see the fruits of this mango tree in your lifetime. But the general was very clear. He says, if that is the case, do not delay. Plant it now. It's very important for us that some of the fruits of the harmony that we are talking about, we might not see the light of our day. Because many of us have grayed, many of us have lost our hair, but you have a lot of young people here. That's the most beautiful part of this program today, that we honestly do not get young people and students being part of this network. So whoever has basically got them together, as a message from Mr. Kulkarni, is a very powerful message to all of us. And in a very lighter vein, I must tell you that an elderly gentleman who just had 8 hairs on his head went to the barber. When the barber saw him, you know, he got very irritated. He said, sir, do you want me to cut your hair or count them? So the old man was very young at heart. He says, why you get so anxious? Just color them. Yeah. I think it's very important for us in the moment like this to really look at life very, very positively. And let's enjoy life and really build this whole dream of communal harmony. Thank you. Meeting. I have to go somewhere, so it is urgent that I should leave. मैं यही कहना चाहती हूँ सबसे पहले a very congratulations to you for inviting me and for arranging this meeting. I am very happy to be here. आप लोग ने बहुत कुछ सुन लिया है. There is a lot to say, and you know, there is. I am sorry that my calls are coming in. तो मैं बस जाना. I have to leave. लेकिन मैं बस इतना कहने जा रही हूँ आपसे कि you know there was a small song. You know, which is very dear to my heart, and I think that is something that will bring peace between the world. It is actually for world peace, because today what I am looking at is that I don't brush things under the carpet. There are many problems that we are facing, and those problems may today, the European Union is breaking up. Today's Brexit has come into existence. There is no longer a united. There is a right-wing politics that have emerged all over the world. And there's a right wing that is emerging both in our both two great countries also. We see, you know, the right wing is taking. The Muslim card has become very important. Jaha, if you want to come into prominence, it's the Muslim card that you have to throw. And that's where you make it. So anything that you might say or anything that I might say would make very little difference. Today, 10 years ago, I would not have imagined that the United States could have even entertained somebody like like Donald Trump. But today Donald Trump is a very existent factor and is not to be wished away by any of us. So now with these kind of foreplays and, you know, with the Syrian war that is happening in the world, you know, we have to strike a balance. And there is a need to strike a balance. I don't want to sound, India has undergone a lot of trauma. And all I want to say is I am happy to be born in an amazing India. India, which is multilingual, multi-religious, multicultural, a number of cuisines, a number of festivals, a number of costumes, a number of people, a number of cultures, everything we have here. I don't think I would want to live anywhere else in the world or be born anywhere but in this country. So that's all the message that I need to give you. And for the world peace, I have this little song which I would like to recite to you. I can't sing, so I'll recite it to you. Which says, आज चल के तुझे मैं ले के चलूं एक ऐसे गगन के तले जहां गम भी न हो आंसू भी न हो बस प्यार ही प्यार पले. And the last answer of this is, सपनों के ऐसे जहां में जहां प्यार ही प्यार खिला हो हम जाके वहां खो जाए शिकवा न कोई गिला हो जहां बैर न हो कोई बैर न हो
सब चलते यूं ही चले, बस जब यहाँ गम भी न हो, आंसू भी न हो, बस प्यार ही प्यार चले. थैंक यू. एक तो ये जो इनिशिएटिव, चाहे वो सुधेंद्र जी है, हमारे जतिन भाई है, नंदिता भावनानी, जिन्होंने एक पोर्ट खड़ा किया है मुंबई में, क्योंकि सुधेंद्र जी और जतिन भाई का लगातार बोलना है कि एक तो भी टीम बने मुंबई में जो अंतर्राष्ट्रीय पीस का काम करे, भारत पाकिस्तान पीस का काम करे, साउथ एशिया को जोड़ने का काम करे, इस विश्व को जोड़ने का काम करे, ये हमारा प्रयास है. और इसलिए ये मीटिंग का मकसद भी वो है कि एक इंटेलेक्चुअल टीम खड़ी हो, विचारवंतों की टीम खड़ी हो, नौजवानों की टीम खड़ी हो, काम करने वाली की टीम खड़ी हो. क्योंकि मैं मानता हूँ जो काम अमन का बम्बई से होगा वो पूरे साउथ एशिया और विश्व पे उसका एक इम्पैक्ट होगा. दूसरी बात साथियों कि जिस दौर से ये दुनिया गुजर रही है, हम जैसे साथी जब 1990 या उसके पहले या उसके थोड़े बाद भी दुनिया में आए ये कार्य करने के लिए, एक्टिविस्ट बनने के लिए, तो हम लोग ने दुनिया 2016 की नहीं देखी, ना किसी ने हमको बताया. साथियों वी आर इन द फेस ऑफ इंटरनेशनल केओस. ये जो अराजकता फैली है, एक दिन नहीं जाता जहां दुनिया के कोई देश में एक आतंकवादी हमला नहीं हो रहा है, या कोई चाकू छुरी से किसी को नहीं मार रहा है. ये जो पागलपन का दौर इस दुनिया में चल रहा है, किस दिशा में ये दुनिया जा रही है, जिसका मतलब है, एंड दिस वन इंपॉर्टेंट राइटर हु कॉल्स दिस द एम्पायर ऑफ केओस. एक वैश्विक ताकत है कुछ जो इस पूरी दुनिया को, जो पूरी ह्यूमैनिटी को एक कतलेआम की तरफ लेते हुए, और उस केओस के सामने मैं मानता हूं कि जो पहली दीवार है जो उसके सामने खड़ी है, सरकारें नहीं खड़ी है, जो पहली दीवारें खड़ी है उस केओस के सामने, वो हम आप जैसे लोग. द पीस मूवमेंट्स आर द वॉल टू द केओस, टू डिसाइफर इन द केओस, टू इंटरप्रेट इन द केओस, एंड टू कन्वेइंग व्हाई ऑल दिस एक्चुअली हैपनिंग इन द वर्ल्ड. ये क्यों हो रहा है कि हम जैसे लोगों ने किया, हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने नहीं किया, हमारे राजनेताओं ने नहीं किया, मगर ये जो इंडिपेंडेंट थिंकर्स है, जो जन संगठन है, जिस किस्म के थिंक टैंक्स है, उन्होंने ये काम लगातार किया है, ये पूरे डिस्पाइट द टाइडल वेव दैट इज ग्रोइंग अगेंस्ट अस. और साथ ही उसमें भारत का रोल क्यों इंपॉर्टेंट है, आप GDP देख लीजिए, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देख लीजिए, वेपन्स इंडस्ट्री का जो बार बार यहाँ जिक्र हो रहा है, बहुत अच्छी तरीके से जिक्र हो रहा है, भारत पाकिस्तान बांग्लादेश नेपाल श्रीलंका सबके सब वही भरे पड़े. वी आर ऑल एट द सेम मिजरेबल लेवल एट द लेवल ऑफ सब सहारन अफ्रीका. नाउ द पॉइंट इज कि यहां से अगर उठना होगा तो डॉल्फी ने सही बात बोली कि पीस एंड हार्मनी आर द फर्स्ट द बेसिस, कि भारत का मन साउथ एशिया का मन. इसलिए अमन बढ़ेगा भारत में तो पूरे इलाके में अमन बढ़ेगा. अगर हम लोग जिस तरीके से जिस दिशा में भी भारत खुद जा रहा है, इनटॉलरेंस की तरफ जा रहा है, तो ये पूरा इनवर्सली प्रोपोर्शनल, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इसको फीड करेगा. इन दैट कॉन्टेक्स्ट साथियों कि इसलिए भारत में जो पीस मूवमेंट है इसकी अवेयरनेस है. और आखिरी बात मैं बोलूंगा, 15 तारीख को हम लोग झंडा वंदन तो लहरा देंगे, एंड आई एम प्राउड टू बी इंडियन एंड आई लव दिस कंट्री, एज़ इनाश ऑफ़ दली सेड, देयर इज नो अदर कंट्री आई वुड विश मी बॉर्न इन दिस टाइम एंड इफ मौलाना साहब अलाउज मी द नेक्स्ट टाइम. बट द पॉइंट इज साथियों हम जो काम सुनील जी कर रहे हैं भारत पाकिस्तान के सौर को लेकर, बम्बे के साथियों का भी इंटरवेंशन कश्मीर में आवश्यक हो चुका है. स्वामी अग्निवेश जी से बात हो रही थी, उन्हें वही बात कही कि जब तक ये पत्थर चलेगा या गोली चलेगी, फाइनली आपको गांधी का राह चुनना होगा. मेरा मानना है कि एक 50 लोग बम्बे से वहां चले, कश्मीरी लोग से बात करें, उनके साथ सड़कों पर उतरे, मगर हमारे हाथ बंधे होंगे, ना कोई पत्थर चलेगी ना गोली चलेगी, अमन कायम होगा, एक क्लाइमेट ऑफ अमन क्लाइमेट होगा, वहां से बातचीत होगी. आई थिंक इट्स वेरी नेसेसरी नाउ दैट द इंडियन पीपल इंटरवीन इन दिस. तो मैं बता दूं तो आखिरी बात कि गिलगित पाकिस्तान बलूचिस्तान को जलाने का काम शुरू हुआ है, कश्मीर को जलाने का काम शुरू हुआ है, और ये आग फैलती है. ओके, क्योंकि फाइनली वी अपोज गुड, क्योंकि ना कोई गुड टेरर होता है ना कोई बैड टेरर होता है, मगर अवर टेरर भी नहीं होना चाहिए.
और वो भी एक अकेले। धन्यवाद सर।